وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من سره أن يبسط له في رزقه وينسى في أثره فليصل رحمه. حاضرین جمعہ اور خواتین اسلام، میں نے ایک آیت پڑھی، اس کے تحت اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: اور تم اپنے رشتہ داروں کا ان کا حق دو، اور مسکین کو بھی اس کا حق دو، اور فضول خرچی سے بچو، بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. ایک حدیث بھی پڑھ کر سنائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: جو آدمی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کی روزی میں برکت ہو، دنیا میں کمائے برکت ہو، کھائے بھی، سب کو کھلائے بھی، اور اس کی عمر میں بھی برکت ہو، تو اس کو چاہیے کہ رشتہ قائم رکھے، رشتہ جوڑ کر رکھے. دنیا کے سارے انسان آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، سبھی جانتے ہیں: انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. لوگو، تم سب کو ہم نے ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور پھر تمہارے خاندان اور قبیلے بنائے. اللہ کے ہاں سب سے زیادہ بزرگ و بہتر وہ ہے جو تم میں سے زیادہ تقوی والا ہو. تو سارے انسان دنیا میں بھائی بھائی ہے. جو لوگ ہدایت کو قبول کیے انبیاء کرام کے زمانے میں، اب وہ جو ہے اسلامی بھائی ہے، اور جو لوگ ہدایت کو قبول نہیں کی ان کا رشتہ ہمارے سے ہے، انسانی بھائی ہے، انسانی بھائی ہیں. اور جو اسلام قبول کرے وہ سب ہمارے اسلامی بھائی ہیں. ایک انسانی بھائی ہیں اور ایک اسلامی بھائی ہیں. ان کے ساتھ ہمارا رشتہ سب کے ساتھ رہنا چاہیے. جو انسانی بھائی ہیں ہدایت قبول نہیں کیے، ان کے ساتھ بھی ہمارا رشتہ ہے، ان کے ساتھ بھی صلہ رحمی کرنا چاہیے. اس طرح کے ان کو اسلام کی دعوت دیں اور ان کو بتائیں کہ دین حق کیا ہے، اس کو قبول کرو تو جنت ملے گی، ان کو بتاتے رہنا ہے. اور جو ہمارے اسلامی بھائی ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات ہونا چاہیے، ان سے ملنا جلنا، سلام کرنا، سلام کا جواب دینا، ان کے جنازے میں شریک ہونا، اگر بیمار پڑ جائے تو عیادت کرنا، اگر دعوت دیں خاص کر ولیمے کی تو ان کی دعوت کو قبول کرنا، یہ سب جو ہے اسلامی حقوق ہیں. مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہمارے یہ حقوق ہیں. پھر اس میں بھی تخصیص ہو جاتی ہے، خاص کیا ہے؟ ماں باپ ہیں جی، بھائی بہن ہیں، خالہ ہے اور پھوپھی ہے، چچا ہے، ماموں ہیں، کتنے لوگ ہمارے رشتہ دار بن جاتے ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے رشتہ داروں کے ساتھ
रिश्ता जोड़ कर रखो। अल्लाह फरमाते हैं الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون। اسی طرح اللہ نے دوسری جگہ یہ فرمایا الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنة وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ। وہ لوگ جو کہ اللہ کے عہد و میثاق کو توڑ دیتے ہیں، ایمان نہیں لاتے اور دنیا میں دینی زندگی نہیں گزارتے، اور اللہ نے جن باتوں کو، جن رشتوں کو جوڑنے کے لیے کہا ہے ان کو جوڑتے نہیں، کاٹتے ہیں، اور کاٹنے کی وجہ سے زمین میں فساد پیدا ہوتا ہے، ایسے ہی لوگ آخرت میں گھاٹے میں رہیں گے، نقصان میں رہیں گے۔ دوسری جگہ یہی باتوں کو اللہ نے ذکر کر کے کہا کہ دیکھو ایسی لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے جو رشتہ کاٹتے ہیں، اور آخرت میں بھی ان کو سخت عذاب ہے۔ کتنی آیتیں ایسی ہیں جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے رشتہ داری جوڑ کر رکھو۔ اگر باپ کوئی بدعتی ہے، کافر ہے، بیٹا مسلمان ہو گیا، تب بھی رشتہ نہیں کٹتا، رشتہ نہیں کٹتا، وہ ہمارا باپ ہی ہے۔ اگر ہم مسلمان ہو گئے اور ہمارا باپ ایمان نہیں لایا، اسلام قبول نہیں کیا، وہ ہمارا باپ ہے، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَاتَّبِعْهُمَا۔ اگر یہ لوگ جو کافر ہیں تم کو مجبور کریں شرک کرنے پر، نہیں، ان کی بات نہیں ماننا۔ باقی باتیں ماں باپ کی، بھائی دوا کی ضرورت ہے، پیسے کی ضرورت ہے، سر دبا دو، پیر دبا دو، کرنا چاہیے، وہ بھی ہمارے ماں باپ ہیں، اگرچہ تو کافر ہیں لیکن حسن سلوک صلہ رحمی ان کے ساتھ بھی ہے۔ ایک آدمی مسلمان ہو گیا، اس کا بھائی کافر ہے، اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا چاہیے، اس کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح کوئی کافر ہے ہمارا، تو میں نے کہا کہ ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا چاہیے، اس کا خرچہ ورچہ اگر تکلیف ہے تو دینا چاہیے، اگر اللہ نے ہم کو حیثیت دی ہے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ یہ ہوتا ہے رشتہ جوڑنا، رشتہ داری کو قائم رکھنا۔ بڑی برکتیں ہیں رشتہ جوڑنے کی، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی۔ آج کل چونکہ زمانہ لوگ اتنے مصروف ہو گئے، رشتہ داروں کا کوئی خیال ویال نہیں کرتے۔ عید کے دن ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ جا کے اپنے رشتہ داروں سے مل جل کر آ جاتے ہوں گے، باقی دو عید کے علاوہ کب جاتے ہیں رشتہ داروں کے گھروں کو، کس مقصد سے جاتے ہیں؟ ملنے کے لیے، خیر و عافیت دریافت کرنے کے لیے، ان کو کوئی تکلیف پریشانی ہے کچھ مدد کرنے کے لیے، اس مقصد سے جانا چاہیے رشتہ داروں کے پاس۔ رشتہ جوڑنا ہے نا، جانا چاہیے، کتنا فائدہ ہے اس کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں روزی میں برکت ہوتی ہے جی، رشتہ داروں کے ساتھ اگر تم اچھا سلوک کرتے ہو روزی میں برکت ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ، روزی میں برکت کے لیے لوگ کیا کیا کوشش کرتے ہیں، یہ بیپار نہیں وہ بیپار کریں گے، اس کو کریں گے، یہ خریدیں گے وہ بیچیں گے، برکت یہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو اللہ کی طرف سے برکت ملے گی وہ ہے رشتے کو جوڑنے سے۔ ایوب صف اللہ فی رشتے ہی، تمہاری روزی میں برکت ہوگی جی، تم بھی کھاؤ گے، سب کو بھی کھلاؤ گے، سب بچ کر رہے گا، تمہاری ساری ضرورتیں اللہ تعالیٰ پوری کرے گا۔ وینسا فی اطر ہی، عمر میں برکت، تو تم کو چاہیے کہ رشتہ جوڑو۔ عمر میں برکت کیسے ہوگی؟ عمر میں برکت اس طرح ہوتی ہے، عمر میں گھٹایا بڑھایا نہیں جاتا، جو اللہ نے ہماری تقدیر میں لکھ دیا، جیسے 70 سال 3 دن 5 گھنٹہ 2 منٹ، اس میں کیا بھی بدلاؤ نہیں آتا، تو پھر کیسے برکت ہوگی، روزی میں اضافہ کیسے ہوگا؟ یعنی کہ تم 10 دن میں جتنا کماؤ گے وہ ایک مہینے کی کمائی کے برابر ہو جائے گا۔ 10 دن میں جو کچھ تو کرو گے یا عمل وغیرہ، وہ کتنا عمل ہو جائے گا،
बहुत बरकत हो जाएगी। ये माना है लिहाजा आदमी व्यापार में बरकत नहीं है, नुकसान होता है, परेशान रहता है, तो क्या क्या करता है, किसी से जाके फतवा पूछता है, किसी से कहता है दुआ करो मेरे व्यापार में बरकत नहीं हो रही है, नुकसान हो रहा है, घाटा हो रहा है। तो उनको जो चाहिए कि पहले ये सोचें कि हम कहाँ गलती कर रहे हैं। अगर रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, खुद ब खुद अल्लाह ताला आपकी रोज़ी में बरकत देगा। और अगर आप रिश्तेदारों का ख्याल नहीं करते हैं, जाहिर बात है अल्लाह ताला तुम्हारी रोज़ी में बरकत नहीं देगा। कितने लोग ऐसे हैं रिश्तेदारों का बड़ा ख्याल करते हैं। एक ज़माना था रिश्तेदारों से मिलने के लिए उनके घरों को जाना पड़ता, एक बस्ती छोड़ के दूसरी बस्ती को जाना पड़ता। अब भी वो है, लेकिन अल्लाह ने बहुत सहूलतें दे दी हैं। आजकल हर आदमी के पास फ़ोन है, भाई खैरियत दरियाफ्त करो, बेटी की, माँ की, चचा की, मामों की, खाला की, फूफी की खैरियत दरियाफ्त करो, अच्छे हैं क्या, तबीयत कैसी है, क्या है। ये आदमी जो है तलाश करे कि मेरे रिश्तेदार कौन है, क्या है। अरब के लोग इसका बड़ा ख्याल करते थे, ख़ानदानी रिश्ता कितना है, लंबे से लंबा रिश्ता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अरब के अंदर सबसे ज़्यादा नसब को जानने वाले थे, कौन सा कबीला, उसमें कौन लोग हैं, कौन सा कबीला, 100 कबीले हैं तो 100 कबीले भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला को याद थे जी। तो इस तरह हमारे रिश्तेदार कौन है ये जानना चाहिए हमें, कि हमारा क्या रिश्ता है फलां से, जानेंगे और उनके साथ खैर आफियत दरियाफ्त करेंगे, अच्छा सलूक करेंगे, उनकी मदद करेंगे, कितना अल्लाह ताला हमको बरकत देगा, हमारी उम्र में कितनी बरकत हो जाएगी। आजकल तो मैंने कहा कि इतनी सहूलत है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस फ़ोन उठाई, एक मिनट बात कर लिए, खैर आफियत दरियाफ्त कर लिए, मालूम हुआ कि नहीं 3 दिन से मुझे बुखार है, अच्छा ऐसा है क्या, अगर करीब के लोग हैं गए यादत किए तसल्ली दिए और उसके बाद उनकी कुछ मदद करना है मदद करें जी। ये ऐसे होना चाहिए। ये कैसे मालूम होगा, आप फ़ोन करें तो उसकी वजह से मालूम होगा, फ़ोन नहीं करते तो हो सकता 2-3 घर के बाद ही उनका घर होगा, आपको मालूम नहीं, इसलिए कि आप जाते भी नहीं उनके यहाँ, खैर आफियत भी मालूम नहीं करते, कैसे मालूम होगा। अचानक इंतकाल हो गया क्या, हाँ जी इंतकाल हो गया, बीमार थे, हाँ जी 2 महीने से बीमार थे, मुझे मालूम ही नहीं ना। अरे तुमको जाके मालूम करना चाहिए, ये आसान थोड़ी है 5 वक्त के ऐलान करते रहेंगे कि फलां आदमी बीमार है और यादत करो। ये मुसलमान का हक़ है जी, मुसलमान का हक़ है कि मरीज़ की इयादत करना, रिश्तेदार होता और भी ज़्यादा ज़रूरी है। तो सिला रहमी एक बहुत बड़ी बरकत की चीज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं, इन रहिमा मुअल्लक़तुम बिल अर्शी तक़ूलु या अल्लाह सिल मन वसलनी वक्ता मन क़तअनी। मुख्तलिफ़ रिवायतें आईं, अल्लाह ताला दुनिया को रिश्ता दुनिया में भेजना चाहते, बारिश भी बरसाता है, अल्लाह ताला फरिश्तों को भी उतारता है, सारी चीज़ें आसमान से उतरती ना दुनिया में आकर रहना, वैसा रिश्ता भी है। रिश्ते से कहा कि जाओ तुम दुनिया में, रिश्ते ने कहा अल्लाह मुझे डर है कि लोग मुझे काटेंगे, मुझे जोड़ेंगे नहीं काटेंगे। कहा अल्लाह ने, क्या तू यह पसंद नहीं करता, जो तेरा काटेगा तेरा रिश्ता मैं उसको काटूंगा, तेरा रिश्ता जो जोड़ेगा मैं उसका रिश्ता जोड़ूंगा। हाँ अल्लाह, चल चल के रिश्तेदारी दुनिया में आई। ऐसे नहीं समझना चाहिए भी रिश्तेदारी कैसे है, कैसे उतरी, क्या उतरी, अल्लाह के रसूल ने जब बता दिया हमको मालूम हो गया। बीमारी वो भी जी आसमान से उतरती है, सारी चीज़ें आसमान से उतरती हैं, इसीलिए दुआ में भी अल्लाह आया, अल्लाह जो कुछ आसमान से उतरता है, जो आसमान की तरफ जाता है, उन सबसे जो अच्छी हो हमारे लिए दे, जो हमारे लिए अच्छी ना हो अल्लाह उसको रोक दे। रोज़े भी ऊपर जाते जी,
और नमाज भी ऊपर जाती है। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हफ्ते में दो दिन हर इंसान के अमल पेश किए जाते हैं अल्लाह के पास। जिन दो भाइयों के दरमियान लड़ाई झगड़ा हो, रिश्तेदार हो या गैर रिश्तेदार हो, मुसलमान हो या कुछ भी दूसरे भी हो, रिश्तेदार हो या मुसलमान हो, दोनों में झगड़ा है जी, बातचीत नहीं है, सलाम नहीं है, तो ऐसी सूरत में ये जो नमाज हमारे अमल हफ्ते में दो दिन पीर के दिन और जुमेरात के दिन आसमान पर जाते, फरिश्ते उठा के ले जाते, ले जाते हमारे अमल को। क्या क्या उठा के ले जाते फरिश्ते अल्लाह बेहतर जानता है। कहा नहीं, इनका दाखिला नहीं है, छोड़ो उनको, यहाँ तक के दोनों मिल जाएं तो फिर उनका अमल पेश करो। अल्लाह अकबर। देखा आपने, बातचीत बंद कर देना, फुला करना, ये भी कोई एक तरह से इंसानी रिश्ता काटना हुआ, इस्लामी बिरादरी रिश्ता काटना हुआ। इसलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, तीन दिन से ज़्यादा किसी भाई के लिए, किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है वो अपने भाई से बातचीत बंद कर दे। यह जो राखाउल मुस्लिम, ये आता है तो उधर जाता है, उधर से आता है तो इधर जाता है, नमाज को आता है देखता बाजू है, अरे उसके बाजू नहीं खड़ूंगा, वो तो मेरे साथ उसका झगड़ा है। तीन दिन जी, तीन दिन के बाद मिल जाना चाहिए, नहीं तो तुम्हारा अमल तो आसमान पर नहीं चढ़ता, यही दुनिया ही में रहेगा, और इसी हालत में मर गए तो तुम्हारा इतना अमल सब ख़त्म हो गया। और एक हदीस में तो यूँ आया, अगर कोई अपने भाई के साथ, रिश्तेदार के साथ एक साल ताल्लुक़ ख़त्म कर देता है, गोया उसने उसको कत्ल कर दिया, गोया उसने उसको उसकी जान ले ली, इतना इतनी बड़ी सज़ा है जी। तो रिश्ते का काटना, रिश्ते को जोड़ना, ये हमको जानना चाहिए कि इसकी बरकतें क्या हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला हर अमल की सज़ा आखिरत में देता है, लेकिन बाज़ गुनाह इतने बड़े हैं दुनिया में भी सज़ा देता और आखिरत में भी सज़ा देता। उनमें से एक है कि सब रिश्तेदारी को जो काटते हैं उनकी सज़ा दुनिया में भी है और आखिरत में भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तीन बातें ऐसी हैं कि आदमी को इसी दुनिया में भी सज़ा दे दी जाती, आखिरत में भी सज़ा दी जाती है। झूठ है, खयानत है, कोई लाकर हमारे पास अमानत रखा, इनकार कर दिए या उसमें बदल दिए, लाके रखा सोने के जेवर और आपने पीतल के जेवर इसे बना के रख दिए और उनको दे दिए, भाई तुम्हारा जेवर ले जाओ, अरे तो पीतल का नहीं क्यों तुम रखे मेरे पास वही ना है। खयानत कितनी बड़ी चीज़ है जी, कितनी, ये अल्लाह ताला दुनिया ही में खयानत की और झूठ की और रिश्ता काटने की सज़ा दुनिया ही में दे देता है अल्लाह ताला, कितनी बड़ी सज़ा है जी। लेकिन लोग इसकी समझते नहीं, इसको सुनते हैं, इस पर अमल नहीं करते, लिहाजा किसी के लिए भी जायज़ नहीं है कि सब इस तरह का करें। बस मरतबे ऐसा होता है किसी से कोई लड़ाई झगड़ा हो गया जी, उसकी वजह से ताल्लुकात ख़त्म हो जाते हैं, दुनिया की चीज़ों की वजह से कर्ज लिया जी, नहीं दिया तो साहब उसके साथ सख्ती करना, उससे खाता ताल्लुक़ कर लेना, उससे जाके सबके शिकायत करते रहना कि भाई 3,000 लिया एक महीने में देता हूँ, 3 महीना हुआ अब तक भी वो कर्ज नहीं देता है, उसको जाके तुम बदनाम करते रहोगे। तुम्हारा एक मुसलमान भाई है उसको मोहलत दो, उसे सुलह सफाई रखो, तुम्हारे रिश्ते काटने से वो 3,000 रुपये शायद तुमको आ जाते, क्या तुमको आते नहीं, कब आना है तभी आएंगे, अलबत्ता तुम उसको मोहलत दिए। अच्छा जी ठीक है, 3 महीना बोले थे और 1 महीने के बाद दो, ये जो तुमने 1 महीना दिया उसको बढ़ा कर उसका सवाब मिलेगा, और 1 महीना बढ़ा दिए और भी सवाब मिलेगा, और अगर देने की हैसियत नहीं है माफ़ कर दिए। तो अल्लाह ने सूरह बकरा के अंदर सूद के मुतल्लिक जब बताते बताते ये कहा, अब आइंदा तुम लोग तुम्हारा जो असल माल है उतना ही लेना, उससे बढ़कर नहीं लेना,
वरना तो थोड़ा कर्ज देके हर महीना सूद लेते थे अरब के लोग। सूद इतना बड़ा गुनाह है, उसके लिए मुस्तकिल एक मौजू चाहिए, मुस्तकिल वक्त चाहिए उसके लिए। कहा वानता अफू अकरबुल तकबा, भाई इसको मैंने 5,000 दिए सूद में, तो मुझे इसने 6,000 दिए, लेकिन आपका असल माल उसके पास ही है। आपको जो 6,000 मिले वो क्या है? सूद के पैसे। असल माल उसके पास है। अल्लाह ने कहा ठीक है, तुम्हारा अपना असल माल ले लो, कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन माफ़ कर दिए तो और ज़्यादा अच्छा है, माफ़ कर दिए तो अच्छा है। एक वाक़िया ज़िक्र किया जाता है कि एक आदमी ने, ये सहाबा के दौर का है या ताबीईन के दौर का है, जैसा कि इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को ज़िक्र किया है सही मुस्लिम के आखिरी हदीसों के अंदर। कहा एक आदमी ने एक आदमी से कर्ज लिया, जी कर्ज लिया, अब देता नहीं है, इधर देखते इधर देखते, भाई कल देता हूँ परसों देता हूँ, ऐसे वादा करते करते उसके बाद कहा कि साहब ये आदमी तो मुझे छोड़ता नहीं है, छुप कर रहना ज़िंदगी शुरू कर दी, उधर आता इधर चले गए, इधर आता उधर चले गए, ऐसे ही था। ये आदमी भी देखा बहुत दिन से नहीं नज़र आते, किसी दिन सवेरे उनके घर को जाके दरियाफ्त करेंगे। एकदम सवेरे निकल कर आए, दरवाजे पर दस्तक दिए, आवाज़ मालूम कर लिए कि वो कर्ज वाले हैं, आ गए हैं। अपने बेटे से बोले, बेटे ऐसा करो जाके उनसे बोलो हमारे अब्बू सफ़र पर हैं, सफ़र पर हैं, घर पर नहीं हैं। तो बच्चे ने आके कहा हमारे अब्बू कहते हैं कि साहब वो सफ़र पर गए हैं, घर में नहीं है। बोले बोले अच्छा, देखिए बच्चे कैसे सीधे साधे होते थे, झूठ बोलकर बचना चाहता था बाप, लेकिन बच्चे ने आके पूरी बात सुना दी, हमारे अब्बू कहते हैं, और ये भी बता दिया कमरे में बैठे हुए हैं। इसने आवाज़ लगाई, अरे तुम्हारे बेटे ने बता दिया कि तुम कहाँ हो, निकल कर आओ। वो निकल कर आया, कहा क्या बात है जी? कहा देखो शर्म आती है मुझे, कितने वादे किया मगर पैसा ही नहीं है, देने की मुझे हैसियत ही नहीं, क्या करूँ मैं? कहा तुम्हारे बेटे की सच्चाई की वजह से मैंने तुम्हारा कर्ज माफ़ कर दिया। कितनी बड़ी बात है जी, तो देखो माफ़ भी कर दिए, कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन रिश्ता नहीं काटना चाहिए। रिश्ता अलग है और मामला अलग है। मामले की वजह से तुम अगर रिश्ता काट दिए और फिर तुम्हारे अंदर इतना इत्तेफाकी हो जाएगी, कभी गइबत करोगे, कभी बुराई करोगे, कभी उसको जो है फलां करोगे, ये सब रिश्ता ऐसा होगा ना। तो हमारा रिश्ता रिश्तेदारों के साथ जितना मजबूत रहेगा उतनी खैर व बरकत की ज़िंदगी होगी। आज के जैसा कि मैंने कहा, लोग इसको ख्याल नहीं करते हैं, ख्याल ही नहीं करते हैं। ये भी मैंने बताया, किसी ज़माने में जी बेंगलोर जाना, हमारे कोई भाई है, बहन है, खाला है, पोपी है, बेंगलोर जाना, जाने में 7 घंटा 8 घंटा, आने में 7-8 घंटा, और पैसे का ख़र्चा ये सब होगा। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, अल्लाह ने कितनी सहूलत दी है तुमको, फ़ोन दिया है जी, बात करो, फ़ोन में तस्वीर भी देख लो, तुम्हारी पोपी है, तुम्हारी खाला है, तुम्हारे मामू है, फलाँ हैं साहब, उनके साथ व्हाट्सएप कॉल कर लो, कितनी खुशी होती है जी। कितनी दुआएं भी देंगे, आपका भी फ़ायदा होगा और उनकी दुआएं भी आपको मिलेंगी। ये रिश्ता काटने का जो मसला है बहुत ही अहम मसला है, लेकिन लोग इसको ख्याल नहीं करते। हमारे अंदर, भाइयों के अंदर, बहनों के अंदर कितना इख्तलाफ है, इसमें मर्दों से ज़्यादा औरतों का दखल है। औरतें ज़्यादातर लड़ झगड़ के रिश्ता काट लेती हैं, मुस्लिम बहनों से भी और रिश्तेदारों से भी। शादी का मसला हुआ, फला मसला हुआ, कोई चीज़ पसंद नहीं आई, कोई चीज़ गलत हो गई, तो रिश्ता काट लेते हैं। तुम्हारी वजह से मैंने मेरे बेटे की शादी फलां से की, वो लड़की तो ठीक नहीं है, फलां नहीं है, जहेज नहीं लाई, गलत चीज़ बताती है, जहेज नहीं लाई, तुझसे मैं बात भी नहीं करूँगी, तो मेरी मुखलिस नहीं है। इसकी वजह से भी औरतें बहुत सारी रिश्ते काट लेती हैं। मर्द लोग जैसे मर्दों से रिश्ते काटते हैं,
औरतें भी अपने रिश्तेदारों से भी रिश्ता काटती हैं, मुसलमान बहनों से भी रिश्ता काटती हैं जी। कितनी बड़ी बात है और कितनी बुरी बात है। तो लिहाजा हमको चाहिए रिश्तेदारी का ख्याल करें, सबसे मिलजुल कर रहें, खैर आफियत मालूम करते रहें, जिनकी मदद कर सकें उनकी मदद भी करते रहें। हमारे एक जान पहचान के आदमी थे, सीधे साधे आदमी थे, चमड़े का कारोबार करते थे, मामूली आदमी थे, बच्चे अच्छे तो नहीं थे, लेकिन जब भी वो बाहर बस्ती से आते, बस्ती को जेब में पैसे डाल के पूरे रिश्तेदारों के घर को जाते, जाके उनको 50 रुपया, उनको 10 रुपया, उनको 20 रुपया, ये मैं बोलता हूँ 40 साल पहले की बात है, कभी उनके कारोबार में नुकसान नहीं हुआ, हमेशा अच्छी हालत में रहे, खाते पीते रहे, हर घर को जाते थे, करीब के रिश्तेदार हैं, दूर के रिश्तेदार हैं, जाते थे और सबका ख्याल करते थे, खैर आफियत भी मालूम कर लिया और थोड़ा सा पैसा भी दे दिया, 10-20 रुपया ही सही, उस ज़माने में 10-20 रुपया कोई हैसियत रखता था। तो हमने उनको देखा, माशाल्लाह कितने अच्छे आदमी थे। तो ऐसे हमको चाहिए कि मालूम हुआ कि हमारे कोई रिश्तेदार मोहताज हैं, इसीलिए आता है ज़कात देने के ताल्लुक से, पहले अपने रिश्तेदार को दो, तुम्हारे जो रिश्तेदार गरीब है ना, पहले उनको दो, माँ बाप को नहीं देते, बेटों बेटियों को नहीं देते, दादा दादी को, नाना नानी को नहीं देते, नवासे पोतरे को नहीं देते, दूसरे जितने रिश्तेदार हैं, बहन है, खाला है, पोपी है, मामू है, चचा है, सबको ज़कात दे सकते। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अगर तुमने अपने रिश्तेदार को ज़कात दी, दो सवाब मिलेंगे, एक तो ज़कात देने का सवाब और दूसरा रिश्ता जोड़ने का सवाब मिलेगा। और अगर तुमने दूसरों को ज़कात दी तो ऐसी सूरत में तुमको ज़कात का सवाब मिलेगा, एक सवाब मिलेगा। अल्लाह के रसूल ने कितनी अहमियत दी है कि हम अपने रिश्तेदारों का ख्याल करें। ज़कात जो देना ज़रूरी है, ज़कात तो देना ज़रूरी है, फिर भी उसमें भी अल्लाह के रसूल ने दो सवाब बताए, रिश्ता जोड़ने का एक सवाब और दूसरा सवाब क्या बताए, ज़कात का सवाब जी, उसका भी सवाब मिलेगा, रिश्ते का भी सवाब मिलेगा। अल्लाह के रसूल ने कितना ख्याल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये खातून आई, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की या किसी और की, उनकी माँ काफिर थी, मुसलमान नहीं हुई थी, तो आई वो, तो अल्लाह के, अब इन्होंने सोचा ये तो मेरी माँ काफिर है, मैं इसको कैसे घर में बुलाऊँ, कैसे इसकी इज्जत करूँ, कैसे रखूँ। कहा अल्लाह के रसूल, मेरी माँ जो है ना आई है, वो काफिर है, मुसलमान नहीं हुई, क्या मैं इसको घर के बुलाऊँ। कहा सिली उम्मा की, अरे घर में बुलाओ, उसको बैठाओ, उसका ख्याल करो, उसको खिलाओ पिलाओ। काफिर जी, ऐसे भी होता है कभी कि साहब जो भी हो, काफिर माँ बाप के ताल्लुक से भी मैंने कहा, भाई बहन के ताल्लुक से भी कहा, ये इस्लामी रिश्ता भी, ये इंसानी रिश्ता भी है और खराबती रिश्ता भी है, दोनों रिश्ते हैं। तो लिहाजा काफिर भी है तो मैंने कहा उनके साथ भी हमको हुस्न सुलूक करना है, उनका भी ख्याल करना है, उनकी भी मिजाज पुरसी करनी है, हराम का अगर कोई मामला हो तब उनकी मदद नहीं करेंगे। जैसे कोई आदमी है, अब वो कहता है अपने बेटे से, भाई मेरे वास्ते सिगरेट लेकर आओ, महिला कर देंगे। कहा कि सर आप ये नहीं, सिगरेट पीना हराम है। उसने कहा कि सर मैं मंदिर जाना चाहता हूँ, पूजे के लिए कुछ मौज लाओ, कुछ फूल लाओ। कहा नहीं, ये नाम नहीं करेंगे, बाकी अपने आप को भूल के अपने माँ बाप का ख्याल करेंगे। हमारे पास 100 रुपया है, मेरी सख्त ज़रूरत है, लेकिन हमारे वालिद को नौज़ुबिल्ला काफिर हैं तो उन पर खर्च करेंगे 100 रुपया, बाद में अपना देखेंगे। तो रिश्तेदारी हर तरह की निभाना चाहिए, इस्लाम की तालीमात ये हैं। लिहाजा हमको चाहिए अपना जायज़ा लें कि हम किस हैसियत में हैं, हमारे रिश्तेदारों के साथ हमारा क्या ताल्लुक़ है, क्या हम उनकी खैरियत दरियाफ्त करते हैं, उनके घरों को जाते हैं, मिलते जुलते हैं, इसलिए कि हमारी रोज़ी रोटी बरकत का मसला है जी, उम्र में बरकत का मसला है, हमारा फ़ायदा है।
हम अपने फ़ायदे के लिए जाते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल की हदीस पर अमल करते हुए और अल्लाह की बात पर अमल करते हुए जाते हैं, सवाब कितना मिलेगा जी? बहुत सवाब मिलेगा। तो लिहाजा हमको जायज़ा लें, अगर हमने गलती की है, रिश्ते हमारे कटे हुए हैं, हमारे अमल चढ़ते नहीं हैं, वहीं रहते हैं। हालांकि पीर को रोज़ा रखता, जुमेरात को रोज़ा रखता, नहीं जाता सवाब, लटका हुआ है, लटका हुआ है, तुम्हारा सवाब चढ़ता नहीं ऊपर। लिहाजा हमको सवाब पहुँचाना है अल्लाह के पास, उसके लिए सारी कोशिशें करनी चाहिए। तो लिहाजा हदीसें बहुत हैं रिश्ता जोड़ने के ताल्लुक से, आयतें कितनी आयतें हैं। वातिदल क़ुरबा हक़्क़हु वल मिस्कीन वबन सबील, अल्लाह ने कहा ना उनका हक़ है जी, उनका हक़ है तुम्हारे माल में, तुम क्या उनको देते क्या नहीं? अल्लाह ने देने के लिए कहा है, अब रोकते हो तो तुम गुनहगार, उनका हक़ है तुम अपने पास क्यों रोकते हो, उनको दो, ये अल्लाह ने कहा। सूरह बनी इसराइल के अंदर, सूरह इसरा के अंदर। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला हम सबको दीन की बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। जिन लोगों से हम नाराज़ हैं या हमारे रिश्तेदार हमसे नाराज़ हैं, अल्लाह ताला इस नाराज़गी को दूर करने के लिए हमारे रिश्तों को जोड़ें, अपने भाई बहनों से राज़ी हो जाएं, उनको खुश करें, ताकि हमारे अमाल अल्लाह के पास पहुँचे। अकुल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरू इन्नहु वल गफूरुर रहीम।